Assalamualaikum viewers. My name is Samrat Johan and my name is Mohammed Shah Johan and you are watching Ruxy's Cuisine. Ruxy's Cuisine में हम आप लोगों के लिए लेके आए एक मजेदार और डिलीशियस फास्ट फूड डिश। उस डिश का नाम है चिकन टिक्का विद चीजी व्हाइट सॉस पिज्जा। यम्मी! ये पिज्जा कोई आम सा पिज्जा नहीं है, ये बहुत डिलीशियस पिज्जा है और आपने ये डिश अपने किचन में जरूर ट्राई करनी है। और हाँ, इस डिश की रेसिपी सीखने से पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ बेल आइकन को भी क्लिक कीजिए ताकि हमारी आने वाली वीडियो आप तक जरूर पहुंच जाए। So let's go to my mama's kitchen. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू रुक्सीज कुजीन। आज रुक्सीज कुजीन के मेन्यू में बहुत ही स्पेशल और डिलीशियस पिज़्ज़ा बना रहे हैं। इसका नाम है चिकन टिक्का विद चीज़ी व्हाइट सॉस पिज़्ज़ा। इसका दूसरा नाम चिकन टिक्का अल्फ्रेडो पिज़्ज़ा भी है। इसको जरूर ट्राई करें, ये बहुत ही डिफरेंट और स्पेशल पिज़्ज़ा है। मैं यहाँ पर पिज़्ज़ा को 4 स्टेप्स में तैयार करूँगी ताकि आपको आसानी रहे। तो फिर हम चलते हैं इसकी रेसिपी की तरफ। स्टेप 1, इसमें हम पिज़्ज़ा डो बनाएंगे। इसके लिए इंग्रेडिएंट्स चाहिए मैदा 700 ग्राम, यीस्ट या खमीर 1 पैकेट। मैं यहाँ इंस्टेंट यीस्ट को यूज कर रही हूँ। आपके पास दूसरा यीस्ट हो तो आप इसको पहले गर्म पानी में डालकर रखें और वो फूल जाए तो इसको डो के लिए यूज कर लें। बेकिंग सोडा आधा चाय का चम्मच, चीनी आधा चाय का चम्मच, काली मिर्च आधा चाय का चम्मच, नमक आधा चाय का चम्मच, कुकिंग ऑयल 3 खाने की चम्मच, अंडा 1 अदद, मिल्क या दूध 1 कप के बराबर, नीम गर्म पानी हस्बे जरूरत। सबसे पहले अंडे को लेकर किसी बाउल में फेंट लें। इसमें कुकिंग ऑयल और दूध को शामिल करके अच्छे से मिक्स कर लें। अब एक बड़ा बर्तन या कोई बाउल ले लें, इसमें मैदे को डालें, फिर इसमें बेकिंग सोडा, नमक, काली मिर्च, इंस्टेंट यीस्ट और चीनी इन सबको शामिल कर लें और ड्राई ही अच्छे तरीके से मिक्स कर लें। इसके बाद अंडे, दूध और कुकिंग ऑयल वाले मिक्सचर के साथ इसको गूंदना शुरू करें। अगर आपकी डो इसी मिक्सचर के साथ मुकम्मल तौर पर तैयार हो जाए तो ठीक, वरना आप इसमें पानी को हस्बे जरूरत ऐड कर लें। यहाँ पर पिज्जा डो में पानी ऐड करने की जरूरत नहीं है। आप देख सकते हैं यहाँ पर डो को ना ज्यादा सख्त और ना ही ज्यादा नरम गूंदा है। आपने इस बात का ख्याल रखना है कि नरम डो पकने में ज्यादा वक्त लेती है और पिज्जा तैयार हो जाए तो कुछ देर के बाद हार्ड हो जाती है। इसी तरह सख्त गूंदी हुई डो पिज्जा बनने के बाद बॉटम से हार्ड हो जाता है। हम इसको इस तरह गूंदकर इसी बर्तन में साफ कपड़े के साथ कवर कर लेंगे। ऐसी जगह जहाँ का टेम्परेचर गर्म हो वहाँ इसको रख दें। मैंने यहाँ इसको माइक्रोवेव ओवन में, जिसको मैंने पहले से 2 मिनट पर गर्म कर लिया था, इसमें डो के बाउल को रख दिया है। आपके पास ये सहूलत ना हो तो आप इसको आटे की कनस्तर या किसी ऐसी जगह जहाँ इसका टेम्परेचर कुछ हार्ड हो वहाँ रख दें। डो को कम से कम आधे घंटे के बाद चेक कर लें। डो डबल हो चुकी होगी, अगर नहीं तो 20 से 30 मिनट और वेट कर लें। 1 घंटे तक इंशाल्लाह आपकी डो मुकम्मल तौर पर रेडी होगी। अब स्टेप 2 की तरफ चलते हैं। स्टेप 2 में हम चिकन टिक्के की मैरिनेशन करेंगे और इसके इंग्रेडिएंट्स हैं चिकन 1 kg बोनलेस लेकर 1 इंच के बराबर चिकन क्यूब में कट कर लें, नमक 1 चाय का चम्मच, व्हाइट विनेगर या सफेद सिरका 1 चाय का चम्मच, टिक्का मसाला 2 खाने की चम्मच भरकर। मैं यहाँ पर अपना होममेड टिक्का मसाला यूज कर रही हूँ। आप बाजार से तैयार हुआ किसी भी ब्रांड का टिक्का मसाला यूज कर सकते हैं। बाद में मैं आपको टिक्के मसाले की रेसिपी किसी अलग वीडियो में जरूर दूंगी। अदरक लहसुन पेस्ट 2 खाने के चम्मच, टमाटर 2 अदद लेकर इसका पेस्ट बना लें। दही 1 कप के बराबर यानी 250 ग्राम। अब मैरिनेशन कर लें। सबसे पहले चिकन में सॉल्ट, सफेद सिरका, टिक्का मसाला, लहसुन अदरक पेस्ट, टमाटर पेस्ट
और दही शामिल कर लें और अच्छे तरीके से मिक्स कर लें। लीजिए, चिकन टिक्का मसाले की मैरिनेशन रेडी हो चुकी है और 1 घंटे के लिए छोड़ दें। अब हम स्टेप 3 की तरफ चलते हैं। इसमें हम पिज्जा के लिए चिकन टिक्का को रेडी करेंगे। इसके लिए इंग्रेडिएंट्स में हमने मैरिनेटेड चिकन को भी ऐड कर लिया है। चिकन टिक्का मैरिनेटेड 1 kg, व्हाइट सॉस 1 कप के बराबर, पिज्जा सॉस 1 कप के बराबर। ये दोनों सॉसेस मैंने घर में ही तैयार की हुई हैं। इसका लिंक आपको यहाँ ऊपर स्क्रीन पर दे रही हूँ। इसके अलावा आपको इसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मिल जाएगा। आप वहाँ जाकर इसकी रेसिपी को लेकर तैयार कर सकते हैं। पार्सले या उर्दू में इसको कहते हैं पार्सली, 1 चाय का चम्मच अदरक पाउडर, 1 चाय का चम्मच लहसुन पाउडर, 1 चाय का चम्मच ऑरिगेनो, 1 खाने का चम्मच प्याज, 1 अदद छोटे साइज का लेकर इसको बारीक कट कर लें। अब हम एक कढ़ाई लेंगे, उसमें 4 खाने के चम्मच के बराबर ऑयल ले लेंगे। इसमें बारीक कटा हुआ छोटे साइज का प्याज शामिल कर लेंगे। इसको अच्छे से सौते कर लेंगे। फिर इसमें मैरिनेटेड चिकन को ऐड कर लेंगे। इसको पकाएं। आप देख सकते हैं कुछ देर पकने के बाद इसमें दही का पानी अलहदा नजर आने लगा है। इसको मुकम्मल तौर पर ड्राई करना है और यहाँ पर हम इसमें अदरक पाउडर, लहसुन पाउडर, ऑरिगेनो, ड्राई पार्सले इसमें ऐड करेंगे। पार्सले का टेस्ट इसमें बहुत ही यमी लगता है। इन सबको अच्छे से मिक्स कर लें और फिर इसमें 1 कप पानी का ऐड कर लें। इसको पकाएं यहाँ तक कि चिकन में पानी ड्राई हो जाए और चिकन भी गल जाए। आप देख सकते हैं चिकन बिल्कुल ड्राई हो चुका है। अब बारी है स्टेप 4 की, जिसमें हम पिज़्ज़े को रेडी करेंगे और साथ ही इसकी गार्निशिंग भी करेंगे। इसके लिए हमें सबसे पहले पिज़्ज़ा ट्रे चाहिए। इसको हम ऑयल के साथ ग्रीस करेंगे। यहाँ पर जो क्वांटिटी पिज़्ज़े के लिए मैंने आपको बताई है, इसमें 2 लार्ज साइज के पिज़्ज़ा तैयार हो जाते हैं। अब गार्निशिंग के इंग्रेडिएंट्स, मोज़रेला चीज 400 ग्राम, चेडर चीज 200 ग्राम, ग्रीन चिली या सब्ज मिर्च 3 अदद लेकर इसको बिल्कुल इसी तरह कट कर लें। मशरूम्स इसको टी की शक्ल में कट कर लें। ब्लैक ऑलिव 3 खाने के चम्मच के बराबर ले लें। कैप्सिकम या शिमला मिर्च 2 अदद लेकर इसको भी इसी शेप में कट कर लें। टमाटर 1 अदद लेकर बारीक राउंड में कट कर लें। अब हम सबसे पहले डो को बेलेंगे। आपको इस बात का ख्याल रखना है कि आपकी डो का साइज बिल्कुल इसी तरह हो जैसे मैंने यहाँ पर डो को बेलकर तैयार कर लिया है। आप इसको बिल्कुल इसी तरह बेलन की मदद से ग्रीसी पिज़्ज़ा ट्रे में रख लें और इसको हाथों की मदद से सेट कर लें। अब हम इसमें पिज़्ज़ा सॉस लगाएंगे। पिज़्ज़ा सॉस की लेयर इस पर मुकम्मल तौर पर फैला दें, ना ही ये ज़्यादा लगे और ना ही कम। फिर इसके ऊपर व्हाइट सॉस की लेयर भी लगा लें, ये भी ना ज़्यादा लगे और ना कम। इसको भी अच्छे तरीके से फैला दें। दोनों सॉसेस किसी हद तक मिली हुई दिखाई देंगी, मगर इनका टेस्ट बिल्कुल ही डिफरेंट होगा। इसके लिए आपने परेशान नहीं होना। बास लोग व्हाइट सॉस को चिकन पर लगा लेते हैं, इससे पिज़्ज़े की लुक बहुत हैवी हो जाती है। इस बात का ध्यान रखिएगा। अब हम इस पर चिकन टिक्का मसाले की फुल भरकर लेयर लगा लेंगे और चम्मच की मदद से आहिस्तगी से प्रेस कर लेंगे। अब इस पर मोज़रेला चीज, चेडर चीज को बारी बारी लगा दें और कोशिश करें कि कोई जगह चीज के बगैर ना रहे। अब इस पर गार्निशिंग कर लें। सबसे पहले टमाटर लगा लें, फिर कैप्सिकम लगा लें, इसके बाद हरी मिर्च लगा लें और आखिर में ब्लैक ऑलिव लगा लें और इसके ऊपर थोड़ा सा गार्लिक पाउडर और ऑरिगेनो स्प्रेड कर लें। हल्के हाथों की मदद से तमाम गार्निशिंग को दबा लें ताकि गार्निशिंग चीज में दब जाए। अब प्री हीटेड
300 सेंटीग्रेड टेम्परेचर पर पिज्जा को ओवन में रख लें। ओवन को कम से कम 5 मिनट पहले ऑन करके रख दें। पिज्जा रेडी होने के लिए 25 से 30 मिनट लगेंगे। अगर आपके पास इलेक्ट्रिक ओवन है तो आप उसका 250 सेंटीग्रेड टेम्परेचर रखें और इसका टाइम होगा 15 से 20 मिनट तक। आपकी चीज का कलर गोल्डन हो रहा है तो आपका पिज्जा बिल्कुल रेडी है। मेरे ओवन में 25 मिनट्स लगते हैं। बेक करते हुए आपने इस बात का ख्याल रखना है कि ना तो वो जले और ना ही वो कच्चा रहे। लीजिए, चिकन टिक्का अल्फ्रेडो पिज्जा बिल्कुल रेडी हो चुका है। आप इसे अपने घर में जरूर ट्राई करें। मुझे आपके फीडबैक का इंतजार रहेगा। फिर मिलेंगे नई डिश, नई रेसिपी और नए जायके के साथ। तब तक के लिए इजाजत दीजिए ढेर सारी दुआओं के साथ। अल्लाह आपको अपनी अमान में रखे। व्यूअर्स, चिकन टिक्का एंड चीजी व्हाइट सॉस पिज्जा रेडी है। आप इसको अपने घर में जरूर ट्राई कीजिएगा। ये बहुत ही यम्मी और डिलीशियस पिज्जा है। And don't forget to share our video on WhatsApp, Facebook and Instagram. Thank you for